ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। दिवाली खुशियों और रोशनी का त्योहार है, लेकिन दिवाली के दौरान जलाए जाने वाले पटाखे पर्यावरण पर कहर बरपाने के साथ लोगों की जान के लिए खतरा बन रहे हैं। दिवाली के दौरान पटाखों के कारण दिल के दौरे, दमा, एलर्जी, ब्रोंकाइटिस और निमोनिया जैसी बीमारियों का खतरा बढ़ जाता है। ऐसे में दमा और दिल के मरीजों को खास तौर पर सावधानियां बरतनी चाहिए। मेरे पटाखे की आवाज तेरे पटाखे से ज्यादा है, ये अक्सर कहते हुए आपने जरूर सुना होगा। लेकिन इन पटाखों की गूंज में कई दमा के मरीज की सांसें थमने लगती हैं। इन पटाखों से निकलने वाली सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैसें व लेड जैसे रासायनिक तत्वों के सूक्ष्म कणों की वजह से अस्थमा और दिल के मरीजों को काफी परेशानी होती है। ये है शाहदरा के रहने वाले मोहम्मदीन, जो पिछले 15 साल से अस्थमा की बीमारी से परेशान है। मोहम्मदीन कहते हैं कि दिवाली के दिन सांसें चलती नहीं, रात कटती नहीं। पूरा जान बढ़ जाती है, बहुत प्रोग्राम है सांस लेने में, चलना फिरना दुश्वार हो जाता है। दिवाली से पहले आप चल ले रहे थे। हाँ। अब दिवाली के बाद, जैसे कल के बाद से आज जो है, थोड़ा आपको चलने सांस लेने में दिक्कत हो रही है। बहुत ज़्यादा। पर्यावरण विभाग हर साल दिवाली से एक दिन पहले दिवाली के दिन शाम को आबो हवा की जांच करता है। रिपोर्ट के मुताबिक सामान्य दिनों में 24 घंटे में सल्फर गैस औसतन 10.6 और नाइट्रोजन 9.31 माइक्रो मिलीग्राम प्रति घन मीटर हवा में मौजूद रहती है, जिसका लोगों के शरीर पर कोई असर नहीं पड़ता। लेकिन दिवाली की रात इन गैसों की मात्रा पर्यावरण में दोगुनी से भी ज्यादा हो जाती है। डॉक्टरों के मुताबिक इन गैसों की मात्रा अधिक होने से सांस लेने वाली नली सिकुड़ने लगती है, जिस वजह से अस्थमा के मरीजों को सांस लेने में परेशानी होती है। ऐसे लोगों को पटाखों से निकलने वाले धुएं से दूर रखना चाहिए। साथ ही बच्चों को पटाखा जलाते वक्त कान और नाक में रुई डाल लेनी चाहिए। पटाखे छूटते हैं तो उनसे जो धुआं निकलता है, जो धूल निकलती है, उसका भी साइज वही होता है। तो जो हमारे सांस के मरीज हैं उनके लिए लगभग कोड़ में खाद जैसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। उसके कारण क्या है कि जो सांस का अटैक है, यानी कि अस्थमा का अटैक है या दमे का अटैक है, वो पड़ जाता है। और डॉक्टरों के मुताबिक पिछले कई सालों से दिवाली के बाद अस्पताल आने वाले मरीजों में हृदय रोग, दमा, नाक की एलर्जी और निमोनिया जैसी बीमारियों से पीड़ित रोगियों की संख्या अमूमन दोगुनी हो जाती है। साथ ही जलने, आंख में पटाखों के बारूद का कण और कान का पर्दा फटने जैसी घटनाएं भी बढ़ती जाती हैं। ऐसी है कि इसके लिए, क्योंकि जो उपाय हैं वही बचाव है, इसकी कोई दवाई तो ऐसा अलग से है नहीं। तो उसके लिए जो सबसे अच्छा तरीका वो ये है कि अपनी जो रेगुलर दिनचर्या है उसको लगभग हफ्ता 10 दिन पहले अपने फिजिशियन से ज़रूर मिलें। मिलने के बाद में जो उस टाइम के लिए ज़रूरी दवाई हैं वो उनको ऐड कर दें। एक इमरजेंसी SOS, यानी कि जो इन्हेलर इस प्रकार के हैं या वो दवाई जो कि अचानक से अटैक आने पर ली जाती हैं, उसको जेब में रखें। जहाँ तक संभव हो अपने आप को घर के अंदर रखें। यदि बाहर जाना पड़े तो मुंह पे कपड़ा लपेट के जाएं या फिर मास्क लगा के जाएं। चाइना के पटाखों पर सरकार रोक लगाकर भले ही चैन की सांस ले रही हो, तो वहीं पटाखों से होने वाले नुकसान पर सुप्रीम कोर्ट से लेकर NGT तक ने सवाल उठाए हैं, लेकिन सब बेमानी ही साबित हुए हैं। ऐसे में जरूरत लोगों के जागरूक होने की है, तभी पटाखों के धुएं से होने वाली बीमारी पर रोक लग पाएगी। अनिल कुमार सिंह, टोटल न्यूज, दिल्ली। दिल्ली हाईकोर्ट की 50वीं सालगिरह के मौके पर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने जजों की फोन टैपिंग का मसला उठा दिया। केजरीवाल ने कहा कि उन्होंने 2 जजों को बात करते सुना है कि फोन टैपिंग हो रही है, लेकिन सीएम साहब ने यह नहीं बताया कि वो 2 जज कौन थे। इस वक्त मंच पर पीएम मोदी भी मौजूद थे। फोन टैपिंग पर केजरीवाल के सवाल का जवाब दिया केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने एक बार फिर मोदी सरकार पर सीधे सीधे हमला बोला है, लेकिन इस बार केजरीवाल का यह हमला उसी मंच पर था जिस पर खुद पीएम मोदी बैठे थे। दरअसल दिल्ली हाईकोर्ट की 50वीं सालगिरह के मौके पर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने जजों की फोन टैपिंग का मामला उठा दिया। केजरीवाल ने कहा कि उन्होंने 2 जजों को बात करते हुए सुना कि वो कह रहे थे कि हमारे फोन टैप हो रहे हैं। आपस में मैंने जजेस को बात करते हुए देखा है। 2 जजेस आपस में, यार फोन पे बात मत करना, फोन टैप हो रहे हैं। यार फोन पे बात मत करना, फोन टैप हो रहे हैं। मैंने पूछा, मैंने कहा सर ऐसा नहीं हो सकता, जजेस के फोन टैप नहीं हो सकते। उन्होंने कहा नहीं, टैप हो रहे हैं, सबके टैप हो रहे हैं।
दिल्ली हाई कोर्ट के स्वर्ण जयंती समारोह में अरविंद केजरीवाल ने ये बातें कही। दिलचस्प बात यह है कि इस कार्यक्रम में पीएम नरेंद्र मोदी भी मौजूद थे। इनके साथ चीफ जस्टिस टीएस ठाकुर और कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद मौजूद थे। केजरीवाल ने कहा कि उन्हें नहीं पता कि ये सही है या नहीं, लेकिन अगर ऐसा है तो ये न्यायपालिका पर सबसे बड़ा हमला है। हाई कोर्ट के जजेस, सुप्रीम कोर्ट के जजेस, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स के जजेस, ऊपर जुडिशरी, निचली जुडिशरी, मुझे नहीं पता सच है कि गलत है, लेकिन इतना वाइड स्प्रेड अगर फियर है और अगर ये सच है तो ये बड़ा खतरनाक है। फिर जुडिशरी की इंडिपेंडेंस कहां रह गई? अगर जजेस के फोन टैप होंगे फिर तो एवरी जज कुड बी इन्फ्लुएंस्ड। ऐसा नहीं कि जजेस कुछ गलत कर रहे होंगे, लेकिन कहीं कुछ दोस्तों के बीच की बातचीत को करके, और ये तो बहुत खतरनाक है। केजरीवाल ने न्यायपालिका में रिक्तियों पर भी बोलते हुए इसे चिंता का विषय बताया। उन्होंने कहा कि नियुक्तियों में देरी अफवाहों को हवा देती है, जो लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं है। हायर जुडिशरी के अंदर वैकेंसीज हैं, हाई कोर्ट के अंदर बताते हैं कि 1100 के करीब सैंक्शन स्ट्रेंथ है, जिसमें से 450 पोस्ट्स खाली हैं, लगभग 40 से 45% पोस्ट्स खाली हैं, जिसकी वजह से काम काफी। वहीं रविशंकर प्रसाद ने केजरीवाल के बयान पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि फोन टैप किए जाने की बात गलत है। मोदी सरकार न्यायपालिका की स्वतंत्रता के लिए पूरी तरह प्रतिबद्ध है। Till few months ago for more than 2 years, and I wish to deny with all the authority at my command that the phones of judges have been tapped in India at all. I want to make it very clear and categorical. We uphold that fully and without any kind of doubt as far as our commitment is concerned. साफ है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने जजों की फोन टैपिंग का मसला ऐसे मंच से उठाकर एक बार केंद्र और राज्य के बीच सियासी बयानबाजी को तेज करने की हवा दे दी है। दिल्ली डेस्क, टोटल न्यूज। एक छोटा सा ब्रेक, जल्द लौटते हैं।